तो चलो दोस्तों, आज हम करेंगे हमारा नया पीसीबी 8 GB फैंस हम लोगों ने लगा दिया है और पेस्ट भी लगाकर हम लोग इसको ठीक ठाक से करते हैं इंस्टॉल। और हमारा अनबॉक्सिंग करेंगे हमारे आसूस का पावर सप्लाई को। तो इसको भी सब कुछ प्लग इन करके, सब वायर प्लग इन करके रखते हैं और यहाँ पर फिट करते हैं हमारा आसूस का पावर सप्लाई। तो फिट हो चुका है और हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे हमारे गीगाबाइट ग्राफिक कार्ड का। तो ग्राफिक कार्ड वो कहाँ पत्ती अभी यूज कर चुकी है और तो हम लोग अभी इंस्टॉल करेंगे हमारा ग्राफिक कार्ड। तो यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया मैंने ग्राफिक कार्ड और इसमें 2 वायर लगाने पड़ते हैं, वो भी लगा देते हैं और यहाँ पर लगा दिया और हमारे पन्नी को भी हटा देते हैं और हमारा पीसी ऑन करते हैं। और क्या गजब का दिख रहा है पीसी, क्या गजब दिख रहा है भाई।